कालबैशाखी नुहे काल तांडवरे गला 90 जीवन। 100 फुट उपरकू उड़ाई तले कचाड़ी देला पवन। यूपी रे महातांडव परे ओडिशा राज्य को महा आर्लट। अचानक माड़ी आसीपारे भयंकर घूर्णिझड़ सह वर्षा। समुद्र रे बुलीगला बात्या एबे माड़ी आसुची मौसुमी। अमेरिकार जीएफएस मॉडल चेताइथिला समुद्ररू अचानक केतेबेले भी विपद माड़ी आसीपारी। मे 12 रु 15 तारिख भितरे बात्या होई पारे। बात्या न हेले भी बात्या ठारू भयंकर घूर्णिझड़ होई पारे। जीएफएस रो सतर्कता को आईएमडी विलंबरे रिएक्ट कला और मानिला। हेले सेते बेलको प्रकृति तांडव रचिबाकू पूरा रेडी होई सारिथिला। बास अपेक्षा थिला जेमिति समय और स्थान को। आउ कालबैशाखीर आर्लट भितरे उत्तर प्रदेश पालटी गला बड़ टार्गेट। देखंतु केमिति पवन सुसु गर्जन करुछि। रास्ता घाट धूली धुआं हजि जाउछि। आउ मात्र किछि मिनिट भितरे बदली जाउछि पाग परिवेश सह अनेक किछि। सेही परिवर्तन भितरे किए निज आत्मीय को हजाई देछि तो प्रकृति काहा कोल को शून्य कर देछि। आज्ञा हाँ, उत्तर प्रदेश अनेक अंचल एमिति अचानक माड़ी आसिला धूम पवन। प्राय 80 रु 100 स्पीड रे पवन बहिला। घर द्वार सबू छिन्छत्र करदेला। केउठी गछ माटी रे लोटिला तो आउ केउठी शून्य रे मनीष उड़िला। थरे देखंतु कालबैशाखीर सेही रौद्र रूप को। यूपीर बरेली रे जड़े व्यक्ति पवनरू बर्तिबाकू एक टीण विज्ञापन सेड कड़र रे आश्रय नैथिले। अचानक झटका पवन एते जोर रे बहिला जे होर्डिंग आकाश रे उड़िबा आरंभ कला। आउ होर्डिंग को धरिथिबा व्यक्ति जनक भी टीण सेड सह उड़ी गले। सोशल मीडिया रे ए दृश्य भाइराल परी अनेके भाबिले एहा मिछ। भिडियोटी केही एआई रे तैयारी करी छाड़िছে किंतु परे स्थानीय पुलिस और प्रशासन सत्यता जानिबा को छानबीन करिबारे भाइराल भिडियोटी असली बोली स्पष्ट हैला। ओ पवन रे उड़ी जाइथिबा व्यक्ति सामना को आसी पूरा घटना कहिथिले। क्या घटना हुई है, किस तरह से आप हवा में उड़ गए? घटना ये हुई, हम उधर से आए हैं, हम मजदूरी करते हैं, उनके संग मजदूरी करते थे। हम काम कर रहे थे। काम करने के बाद में जो बारिश और तूफान आया था, उनने की इधर आ जाओ, सब लोग इधर आ जाओ, ट्रेन में आ जाओ, बरसात हो रही है, इधर आ जाओ। जब आंधी और तूफान आया तो वो उड़ने को लगी तो 4 लोग और थे हमारे साथ में। होने के बाद में तो हमने कि ऐसा करो, इसे बांध लो, मतलब बीम में बांध लो। बांधने के बाद में हमने कि हम पकड़े हैं, तुम बांधो फटाफट। अब जो आंधी और तूफान आया है तो इतनी तेज आया है, जब बता रहा है कि 120 किलोमीटर से दूरी से चल रहा था। तो ये बता रहे थे, मतलब अब जो रस्सी कतरी है वो हो ही रह गए थे। हम 3 के साथ ही एंगल पकड़े थे तो हम संगे चले गए। जाने के बाद में ऊपर हाथ हमारे छूट गए। क्या हुआ अल्लाह जाने, तो हमें नहीं पता था। हम 3 से ऊपर थे कम से कम। तेबे उत्तर प्रदेश रे घूर्णिझड़र तांडव केवल कैमेरा रे कैद हुई, यूपी इतिहास रे एक दुखद चिन्ह भी छाड़ी जाइछि जेमिति। कारण झड़ पर होइथिबा वर्षा सारा राज्य को स्तब्ध कर देछि। सहरर अनेक अंचल रे गछ उपुड़ी तले पड़िथिबा बेले विद्युत खुंट उपुड़ी पड़िछि। अनेक घर क्षतिग्रस्त होइछि। एहा छड़ा घड़घड़ी और बिजुली रे यूपीर अधिकांश जिला थरिछि और चमकिछि। आउ अचानक होइथिबा ए कालबैशाखी प्राय 90 जन प्राण हराइछन्ति।
ସବୁଠାରୁ ଅଧିକ ଲୋକଙ୍କ ଜୀବନ ପ୍ରୟାଗରାଜ ଏବଂ ଭଦୋହି ଜିଲ୍ଲାରେ ଯାଇଛି। ଘଟଣାକୁ ନେଇ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଯୋଗୀ ଆଦିତ୍ୟନାଥ ଗଭୀର ଶୋକ ପ୍ରକାଶ କରିଥିବା ବେଳେ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ମଧ୍ୟ ଟ୍ୱିଟ୍ କରି ସମବେଦନା ଜଣାଇଛନ୍ତି। ଅନ୍ୟପଟେ ସ୍ୟାଟେଲାଇଟ୍ ଚିତ୍ରରୁ ଯାହା ସ୍ପଷ୍ଟ ହେଉଛି, କାଳ ହୋଇ ବର୍ଷୁଥିବା ଏ କାଳବୈଶାଖୀ କେବଳ ୟୁପିରେ ତାଣ୍ଡବ କରିଛି ତା ନୁହେଁ। ବୁଧବାର ଓଡ଼ିଶାରେ ବି କିଛି ସ୍ଥାନରେ ଗର୍ଜିଛି, ବର୍ଷିଛି। ଆଉ ପାଣିପାଗ ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ର ଦ୍ୱାରା ଜାରି ଚିତ୍ର ଦର୍ଶାଉଛି ଏବେ ବି ଓଡ଼ିଶା ଉପରୁ ବିପଦ ଟଳିନି। କାରଣ ଦକ୍ଷିଣ ପଶ୍ଚିମ ବଙ୍ଗୋପସାଗର ଉପରେ ସକ୍ରିୟ ଥିବା ଲଘୁଚାପ କ୍ଷେତ୍ର ଏବେ ସ୍ପଷ୍ଟ ଚିହ୍ନିତ ଲଘୁଚାପରେ ପରିଣତ ହୋଇସାରିଛି। ମାତ୍ର ଏହା ଅବପାତ୍ର ରୂପ ନେବା ସମ୍ଭାବନା କମ୍, ଅର୍ଥାତ୍ ସମ୍ଭାବ୍ୟ ବାତ୍ୟା ଦିଗ ବଦଳାଇ ସାରିଛି। କିନ୍ତୁ ସମୁଦ୍ର ଭିତରେ ଦକ୍ଷିଣ ପଶ୍ଚିମ ମୌସୁମୀ ବାୟୁର ଅଗ୍ରଗତି ପାଇଁ ସ୍ଥିତି ଧୀରେ ଧୀରେ ଅନୁକୂଳ ହେଉଛି। 16 ତାରିଖ ସୁଦ୍ଧା ଦକ୍ଷିଣ ବଙ୍ଗୋପସାଗର, ଆଣ୍ଡାମାନ ସାଗର ସମେତ ଆଣ୍ଡାମାନ ନିକୋବର ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜର କିଛି ଅଞ୍ଚଳକୁ ମୌସୁମୀ ବାୟୁ ପ୍ରବେଶ କରିବାର ସମ୍ଭାବନା ଥିବା କହିଛନ୍ତି ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶିକା ମନୋରମା ମହାନ୍ତି। District of Odisha, if we see the next 24 hours, then light to moderate rain with thunderstorm, lightning, gusty wind 50 to 60 km per hour, very likely to occur at isolated places in the district of Angul, Dhenkanal, Kandhamal, Rayagada, Gajpati, Koraput, Malkanagiri district, where orange alert is issued for day 1 or for next 24 hours, and rest district of coastal Odisha, in addition to that Mayurbhanj, Keonjhar, light to moderate rain with lightning, thunderstorm activity and gusty wind 40 to 50 km very likely, and rest districts also likely to experience isolated thunderstorm activity, rain, lightning and gusty wind 30 to 40 km per hour. ଏବେ ଘୂର୍ଣ୍ଣିବଳୟ ସମୁଦ୍ର ପତନଠାରୁ 5.8 କିଲୋମିଟର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବ୍ୟାପୀ ରହିଥିବାରୁ ଦିନ ତାପମାତ୍ରା ବଢ଼ୁଛି। ଟିଟିଲାଗଡ଼ ରାଜ୍ୟର ସବୁଠୁ ଉତ୍ତପ୍ତ ସହର ହୋଇଥିବା ବେଳେ ଭବାନୀପାଟଣା, ବଲାଙ୍ଗୀର, ସମ୍ବଲପୁରରେ ତାପମାତ୍ରା 40 ଡିଗ୍ରୀ ପାର କରିଛି। ତେବେ ରାଜ୍ୟରେ ଆଗାମୀ 5 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କାଳବୈଶାଖୀ ବର୍ଷା ଜାରି ରହିବ। କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା, ଯାଜପୁର, ଭଦ୍ରକ, ବାଲେଶ୍ୱର, କେନ୍ଦୁଝର ଓ ମୟୂରଭଞ୍ଜ ଜିଲ୍ଲାରେ 40ରୁ 50 କିଲୋମିଟର ବେଗରେ ପବନ ସହ ବର୍ଷା ହେବ। ସେମିତି ଗଜପତି, ଗଞ୍ଜାମ, ନୟାଗଡ଼, ଖୋର୍ଦ୍ଧା, କଟକ, ଜଗତସିଂହପୁର, ପୁରୀ, ଢେଙ୍କାନାଳ ଓ ଅନୁଗୁଳ ଜିଲ୍ଲାରେ 30ରୁ 40 କିଲୋମିଟର ବେଗରେ ଝଟକା ପବନ ସହ ବର୍ଷା ହୋଇପାରେ। ତେଣୁ ଏସବୁ ଜିଲ୍ଲା ପାଇଁ ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି କରାଯାଇଛି। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ, ଦିନାଙ୍କ ଟିଭି।